हेलो दोस्तों, गेम ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों देख रहे हैं कि जैसे मैं सप्लाई दे रहा हूँ इसमें हमिंग साउंड आ रहा है। ठीक है, हमिंग साउंड आ रहा है और फैन जो है वो घूम नहीं रहा है। ठीक है, आपको क्या करना है, ये नहीं समझना इसका कॉइल ख़त्म हो गया या फिर इसमें बहुत बड़ी बीमारी है। तो इसको आप टेक्नीशियन के पास ले जाने से पहले आप खुद क्या करें, इसके रिमूव स्क्रू जो है उसको रिमूव करके इसमें कंडेंसर लगा हुआ है, इस कंडेंसर को निकाल के चेक करें। ठीक है, अक्सर यही ख़राब हो जाने के कारण ऐसा होता है। ठीक है, कैसे चेक करना है मैं वो भी बता दूंगा अभी आपको। ठीक है, ध्यान दे दीजिएगा किस किस तार में कनेक्ट है ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो। ठीक है, ऐसे था। और ये इसको क्या करना है, आपको सप्लाई में लगाना है, उसके बाद इसको स्पार्क करना है। जैसे मैंने इसमें सप्लाई में लगाया, ठीक है, सप्लाई में लगाया और स्पार्क किया, कोई स्पार्क नहीं। इसका मतलब ये ख़राब है, जिस कारण से आपका फ़ैन में हमिंग साउंड दे रहा था और आपका फ़ैन नहीं घूम रहा था। मैं दूसरा कैपेसिटर देख लीजिए, आपका ये भी 2.50 माइक्रोफैराड का है, तो मैं भी 2.5 का ही लगा रहा हूँ। इसको भी मैं ऐसे ही चेक करता हूँ। ठीक है, निकालने के बाद इसमें स्पार्क मिला, इसका मतलब ये कैपेसिटर जो है आपका सही है। फिर आपको उसी तरह का इस एक तार जिस तरह अलग था उसको अलग से ट्विस्ट कर दीजिए, अच्छे से स्लीव को अच्छे से लगा दीजिए। फिर इसे भी लगा के कैप जो दिया था कैप को फिर से लगा दीजिए। कैप लगाने के बाद किसी भी तरह से एक बार ऐसे दबा दीजिए और उसके बाद इसमें कैपेसिटर फंसाने का एक जगह दिया हुआ है, आपके में जो भी दिया हो उसमें आप इसको फंसा दीजिए। और फिर से एक बार मैं चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए आपका फ़ैन अच्छी स्पीड में और अच्छा तेज़ हो गया, ये फुल हो गया। तो सिर्फ और सिर्फ कैपेसिटर की खराबी से इस तरह हो रहा था, तो आपके फ़ैन में भी ऐसा हो सकता है। तो आप अगर आपके फ़ैन में भी इस तरह आया तो एक बार कैपेसिटर जरूर चेक करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो